So, what's up guys? Welcome back to my new video। आज हम लोग खेल रहे हैं मेज फॉर ब्रेन रॉट। या अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो विदाउट वेस्ट द टाइम। सो गाइस, तो हम लोग गेम में आ चुके हैं और भाई नीचे लिखा आ रहा है पिकअप द नियरेस्ट ब्रेन रॉट। ओके, तो हमें सबसे पास वाला ब्रेन उठाना है, वहाँ पर है वो। तो चलो भाई, ये स्टिक को उठाने के लिए कह रहा है क्या? ओके, ब्रेन उठाने को ही कह रहा था बट वो चला गया और इस ताता को इसने उठा लिया। अब सबसे पास है कत्ते पे पोता जो कि हम नहीं उठाएंगे और आगे जाएंगे। और सैमी आ गया, वो तो पैन हैमर से मार रहा है भाई पैन हैमर से मार रहा है यार ये भाई। व्हाट, पैन हैमर से मार रहा है भाई, गेम्स मैन करेगा क्या? पागल हो गए सैमी ही। ओके भाई, इसमें अच्छा हो गया सब नहीं, बट अभी हमें आगे जाना है बहुत पास। तो बराबर पाता भी हमें यार। ओके, तो आई थिंक इसे लेना चाहिए। नो भाई, आई थिंक सबसे ठीक हो जाएगा राइनो। तो रीनो ले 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 ब्रो, मैं ले रहा हूँ, मैं ले नहीं पा रहा। वो द भाई मैं ले रहा था बट मैं ले नहीं पाया, पता नहीं क्यों, आई डोंट नो। बट दोबारा ट्राई करते हैं यार, वो चला गया। ओके, अभी सबसे पास वाला ये है फ्रूला। थोड़ा दूर जाने तो भाई क्या हो रहा है। ओके, तो अभी ये उठाना है, मैं 5 अच्छे नहीं 12 नहीं। ओके, जल्दी से हम थोड़ा और दूर जाएगा, हम उठा लेंगे भाई, बहुत पास है। इतना सेफ जोन से भी मैंने उठा लिया, सेफ जोन से उठा लिया है। ओके, अभी जल्दी से जाते हैं और उसे स्लॉट पे रखते हैं और ये मैंने रख दिया। अभी फटाफट से इसे पैसे कलेक्ट करने के बाद ज़्यादा हैं स्पीड शॉप पे। बट ये भाई ताज़ा जो मैं उठा रहा था ये दे रहा कितना है? लेट्स सी भाई, वैसे नहीं दिख रहा भाई। प्लेयर की मनी भी नहीं देख सकते, उसका ब्रेन नोट कितनी मनी दे रहा है। और भाई क्या गेम है शी। ओके, तो अभी 5 अच्छे से फटाफट से पैसे लेते हैं एंड देन अभी स्पीड शॉप पे जाना है थोड़े से। और ये चलो गाइस, अब चलते हैं स्पीड शॉप पे और थोड़े और है। यस लास्ट गो। तो 150 भाई। ओके, 150 की स्पीड बढ़ी है उससे गाइस। तो भाई इतनी सारी एडवांस तो इतने सारे टू अनलॉक मोर। और भाई ये तो अत्याचार है भाई। व्हाट, ऐसा क्यों भाई? क्यों भाई? फ्री में दो ना। हाँ, मज़े आएंगे भाई अगर फ्री में मिल गए तो। या ओके, रिवर के लिए हमें चाहिए थोड़ी बहुत स्पीड और लेरी लारिल्ला और कर ले भाई। गाना नहीं गाने फ्रूला हमने ले लिया है एक। ओके, तो इसे भी जल्दी से रखते हैं। रेनबो फ्रूला, वाह सो ब्यूटीफुल। ओके, दोनों से पैसे इकट्ठा करते हैं एंड देन जाते हैं स्पीड बढ़ाएंगे। बट फर्स्ट हम थोड़ा और भी नोट लाएंगे। ओके, तो अभी हम आ तो गाइस मैं वापस से आ चुका हूँ भाई। मैं थोड़ा बहुत मतलब, अरे यार भाई थोड़ी पीछे से अजीब सी नॉइज़ आ रही होगी यार, इस मेरे चूज़े चू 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 कर रहे हैं। बट भाई मैंने रिकॉर्डिंग बंद कर ली थी थोड़ी देर के लिए बिकॉज मैं बहुत थक गया था यार भाई, थोड़ी सी देर में थक गया। और मैंने एक रिबर्थ भी कर लिया था, तो और दूसरे रिबर्थ के लिए भाई मेरे को चाहिए है ये फ्लामिंग स्ट्रॉबेरी। नहीं भाई, जल्दी से इसे लेके भागते हैं। और नो भाई डेढ़ हाथ पे हूँ भाई मैं, डेढ़ हाथ पे। हाथ नहीं हर्ट भाई, डेढ़ हर्ट पे हूँ भाई मैं। भाई वो चला गया शायद। अभी हमें जाना चाहिए, अभी जा सकते हैं, अभी जा सकते हैं। लेट्स गो। ओ नो वे, वो आ गया भाई, नो वे वो आ गया गाइस। शेट भागो, मैं बहुत लैग भी हो रहा हूँ। सैमी भी पीछे पड़ गया। नो वे, ओ नो भाई, डेढ़ हाथ पे हूँ मैं। फाइनली भाई वी गॉट इट भाई, वी गॉट इट। ओके, नहीं किया भाई। तो अभी जल्दी से जाते हैं, फ्लामिंग गिनी को लगाते हैं। या ब्रो इस एफ मतलब रिकॉर्डिंग बंद करके आप लोग देख ही सकते हो मेरे को क्या क्या मिला था। सो गाइस, मतलब मैं थोड़ी देर ऐसे ही हो मनी कलेक्ट करने गया था, तो मैंने तो बहुत सारी स्पीड भी बढ़ा ली है। देखो लो भाई, 51 स्पीड भाई। ये चुराएगा तो मतलब उधर किधर कूद के भाई ये भाई। 51 स्पीड भाई, बहुत तेज है यार। सो गाइस, मैं दोबारा से आ गया भाई। या दोबारा से क्या मतलब, मैं एक सेकंड के लिए तो पॉज कर रही थी, रिकॉर्डिंग पॉज कर। सो भाई अभी आई थिंक हमें जाना चाहिए और ट्रिप्पी शायद याबरा भी हमारे पास नहीं है फिलहाल। मनी व्हाट ब्रो, व्हाट
46 million. What, bro? Oh my god. Oh my god, bro. 70 million. चलो भाई स्पीड बढ़ा भाई, चलो अब तो मज़े ही मज़े गाइस। फटाफट से धड़ाधड़ स्पीड बढ़ाते हैं। 200। ओके, अभी एक एक वाली बढ़ाते हैं। और ये एक एक वाली भाई 1+। ओके, शायद अब हमारे पास फाइनली गाइस। यार मैं ये सोच रहा हूँ भाई इस वीडियो पे व्यूज़ आएंगे भी या नहीं, कि भाई आज यार तो मेरे को ये चीज़ें नहीं समझ में आ रही थी। एडिटिंग किस जगह पे करूँ यार, मैं ये समझ में नहीं आ रहा भाई। एडिटिंग वाली कोई चीज़ ही नहीं दिख रही भाई मेरे को इस वीडियो में। कोई बात नहीं गाइस, लॉन्ग वीडियो भाई सनपाई और वो मिनी आर्मी एंड भाई गेमर फ्यूड तो एडिटिंग ही नहीं करता भाई। ये तीनों एडिटिंग बहुत कम करते हैं लॉन्ग वीडियो में। सो या भाई वोट हम भी किसी दिन फेमस होंगे ये विदाउट एडिटिंग करे हुए। भाई ली गॉड नाम का बंदा कोई लिख रहा है, ली गॉड शायद ऐसे ही उधर था, प्लीज़ लिख रहा है, पता नहीं किसको। सो अभी फ़िलहाल हमें आगे जाना है और ये इधर आ गया। अब आसानी होगी जाने में, ये सामने डायरेक्ट सेफ जोन है। एंड भाई चूजे चूचू फिर से करने लग गया। आई नो बड़ी अजीब न्यूज़ आती है। ओके गाइस, तो इसके मज़े लेने में बहुत मज़े आ रहे हैं यार भाई। इस प्लेयर के जो भी प्रोटेक्ट कर रहा है इसके मज़े लेने में बहुत मज़े आ रहे हैं भाई। भाई मज़े आएंगे बिकॉज हम इसे किसी के मज़े ले रहे हैं, तो बिकॉज अगर मज़े लेंगे तो मज़े आएंगे तो और मज़े। ओके, आई थिंक हमें साइकोलॉजी को यहीं पे रुक जाना चाहिए। साइकोलॉजी तो ये थी भी नहीं भाई, मैं कितना स्टूपिड हूँ भाई। ओके, तो फिलहाल अभी ओके भाई, त्रिपी सामने पैर, तो इसे मारे। बाहर निकल कैट लवर। ओ नो, अभी मैं बाहर था। कैट लवर ब्रो, ये और ये लेते। ओ भाई ये कैट लवर से भाई एक चीज़ याद आई है गाइस। मतलब मैं एक दिन ऐसे अपने पीसी में, मतलब मेरे पास कोई पीसी नहीं है, मेरे ऐसे ही नानी के इधर मेरे मामा के पास पीसी है। मैं उसमें भाई एक गेम खेला था जिसमें बहुत सारे डुअल्स हो। अब मैं भाई उसमें मेरा पहला अकाउंट था 1 रिबर्थ में, इसलिए मैं रियल स्टेडियम में रिबर्थ नहीं कर सकता था डुअल्स। तो मैं अलग अलग गेम ट्राई कर रहा था, मतलब भाई फिर मैंने एक गेम ट्राई करी, उसके अंदर भी बंदे स्क्रिप्टिंग कर रहे हैं ब्रो। उसके अंदर भी फेक गेम के अंदर भी स्क्रिप्टिंग भाई। ये भी कोई बात हुई भाई। वॉट बंदा फ्लाई कर करके मेरे ब्रेन नोट स्टील कर रहा था भाई। फिलहाल अभी हमारी 72 स्पीड है। ओ नो भाई वो मार रहे हैं डायरेक्ट। ओ शिट भाई, खड़े डेड हो गए भाई। वाइट बियर्ड हूँ मैं। ओके भाई, कैसे लगा मेरा जोक? ओके, तो अभी हम लोग थोड़ा सा और पैसे इकट्ठा करते हैं। 72 स्पीड तो ऑलरेडी है ही, थोड़ी और स्पीड बढ़ाते हैं। ओके ब्रो, व्हाट इफ़ ही गेम ही ना लॉन्च होती तो मैं किस कंटेंट पे वीडियो बनाता ब्रो? या ये भी सोचने की बात। ओ गाइस, तो भाई अगर आप लोग अभी तक वीडियो देख रहे हो, आप लोगों ने लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं करा, क्या कर रहे हो भाई? जल्दी से हमारे चैनल का मेंबर बनो भाई फटाफट। और क्या, किस चीज़ का इंतज़ार है, जल्दी करो। सो ओके कर दिया। ओके गुड बाय, जल्दी से भाई। ओके, और क्या चाहिए था? हाँ, त्रिपी तो ले ली, हमें चाहिए था बांदी तो बोबरी। तो फटाफट से जाते हैं और बांदी तो बोबरी तो भी लेते हैं। एंड देन बंदा यहीं पे है, शायद इधर कहीं स्पॉन होगा। बांदी तो बोबरी तो एवरेज से आगे होगा। हाँ, बांदी तो बोबरी तो रेयर था ना। हाँ, ये इधर ही स्पॉन होगा। इंतज़ार करते हैं भाई बांदी तो बोबरी तो का भाई। अभी तक नहीं हुआ, बट फिर भी दोबारा से इसके मजे लेने में बहुत मज़े आ रहे हैं बिकॉज ये भाई मेरे फ़ोन की बैटरी बहुत कम है। गाइस, थोड़ी बहुत बात करते हैं के बाद भाई हो रहा सामने बांदी तो बोबरी तो फटाफट से लेते हैं। अरे नहीं वो चला जाएगा, नहीं वो चला भी गया भाई। फाइनली गाइस हमें मिल गया है भाई बांदी तो बोबरी तो मेरे हाथ में है। देन फटाफट से भागो भाई भागो। व्हाट, मैं जा नहीं पा रहा, मैं आगे नहीं जा पा रहा। नो वे ब्रो, मार रहा है, उठाओ, भाग। ओ नो। ओके ब्रो, उधर वीआईपी है भाई इधर, इसलिए अब समझ में आया भाई इधर वीआईपी थी, इसलिए नहीं जा पा रहा था। ओके कोई बात नहीं, अभी यार हमें चाहिए होगा वरना वो चला जाएगा भाई। वो चला ना जाए सैमी और दो। अबे भाई वो चला भी गया, शट यार। कोई बात नहीं यार, अभी क्या। एंड ब्रो भाई जैसे ही वो स्पॉन हुआ भाई मैंने इसे उठा लिया है। सो अभी फटाफट से इसे लेके भागते हैं। एंड देन मैं भाग तो रहा हूँ,
भले ही बहुत लैग हो रहा हूँ। और सैमी से भी बच गया हूँ गैस, मैं सैमी से भी बच गया हूँ। या ओके, जैसे सैमी के बगल से निकलते हैं। व्हाट इफ गई हम सैमी के बगल से निकले। या वी डू इट, कैन वी डू इट? या वी डू इट गाइस, वी डू इट। हमने कर लिया थोड़ा सा। और या फाइनली हमें बांधनी तो बोबरी तो मिल गया है। एंड अभी रिवर्स कर सकते हैं भाई हम फाइनली। किया भाई, मैंने अपना बेस नहीं देखा था और मैंने बोलते थे गाइस मेरे पास ट्रिपी है, बट मेरा ध्यान भी नहीं था तो मैंने देखा नहीं यार कि मेरे पास ट्रिपी है। बट अभी हमने ले ली है ट्रिपी और दोबारा से इस बंदे से बच के जाना होगा। एंड देन गो, लेट्स गो भाई फाइनली। भाई मैं डायलॉग भाई मिल गई गाइस, वी हैव इट। एंड हमने थोड़ा सा बेस भी अपग्रेड करा था, बट फाइनली भाई अभी हमारे पास है। एंड ये 1 2 3 रिबर्थ भाई फाइनली का। बाय गॉड भाई बड़ी मेहनत लगी है भाई साहब यार, इन दोनों ब्रेन नोट के लिए भाई बड़ी मेहनत लगी गाइस। बट आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गाइस बाय बाय, सू।